पाकिस्तानी चीते का अमीर मालिक जब इंडिया के दुबले पतले बंगाल टाइगर को देखता है तो जोर जोर से हंसने लगता है। ये देखकर इंडियन टाइगर का मालिक शर्मिंदा होकर वहां से भाग जाता है और अपने टाइगर को जल्दी मोटा करने के लिए उसे बहुत सारे अंडों का ऑमलेट खिलाता है। फिर टाइगर जिम जाकर एक्सरसाइज करता है और कुछ ही दिनों में एक खूबसूरत बॉडी बना लेता है। अब वह पाकिस्तानी चीते को चैलेंज देता है। इसके बाद मीट खाने का मुकाबला शुरू होता है और ट्रक में भर भर कर बड़ा बड़ा मीट लाया जाता है। पाकिस्तानी चीता मीट पर टूट पड़ता है, जिससे पाकिस्तानी लोग कहते हैं हमारा चीता जीतेगा। लेकिन इधर इंडियन चीता भी दबाकर मीट खाता है, जिसे देख इंडियन लोग कहते हैं हमारा चीता ही सबसे फास्ट है। लेकिन दोनों बराबर मीट खाकर थक जाते हैं। अब इसका फैसला वोटिंग से होगा। पाकिस्तान को जिताना है तो कमेंट करो और अगर इंडिया को जिताना है तो लाइक सब्सक्राइब करो। देखते हैं कौन है विनर।